हेलो एंड गुड इवनिंग टू ऑल माय फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है इस कोरोना काल में आप सब बहुत अच्छे होंगे। जिन जिन्होंने मेडिकेशन नहीं ली है ज़रूर ले लीजिए। इंजेक्शन लगवाना बहुत ज़रूरी है। कोरोना के अगेंस्ट फाइट हमें जारी रखनी है। आज मैं बात करने वाली हूँ जानवरों के बारे में। बहुत से ऐसे जानवर हैं जो वक्त चेंज होने की वजह से मर रहे हैं। बहुत से ऐसे पक्षी हैं, तो हमारा फर्ज है कि हम कुछ ना कुछ उनके लिए करते रहें। आज मैं शेयर करूंगी आपके साथ कुछ ऐसा काम जो मैं अपनी रूटीन में करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी करें। ये देखिए, ये है मेरे पास चने। तो ये किसे अच्छे लगते हैं? मंकीज को। बिल्कुल सही। ये चना मैं ज़रूर, आप देख सकते हैं मैं अपनी गैलरी में हूँ और मैं अपनी गैलरी में फूड ज़रूर रखती हूँ। फ्रेंड्स, ये मेरा एरिया है जहाँ पे मेरी पूरी फैमिली कुछ ना कुछ ज़रूर रखती है मंकीज के लिए, पक्षियों के लिए। तो एक कोशिश हमारी भी। यहाँ पे मंकीज आते हैं, बर्ड्स आते हैं, हम उनके लिए पानी भी रखते हैं। आज वो पानी का मटका तोड़ गए हैं मंकी, इसलिए अब हमें नया लाना होगा ताकि यहाँ बर्ड्स वगैरह जो भी आए, इवन कभी कभी स्क्विरल्स तक आती है यहाँ पे। और मैं अपने बच्चों को ज़रूर दिखाती हूँ। अगर कभी हो सका तो मैं आपके साथ भी ज़रूर शेयर करूँगी उनकी फ़ोटोज़, उनकी वीडियोज़। वो जब भी आएंगे यहाँ खाने तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मंकी यहाँ बैठे हैं, यहाँ पे वो खाने आए हैं जो मैंने उनके लिए चले जाते थे। मैं उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहती, जैसे कि वीडियो शूट कर रही हूँ। वो आराम से बैठ के खा रहे हैं, ना मैं उनको कोई दिक्कत देना चाहती हूँ। इस तरह से हमें जानवरों के लिए अपनी लाइफ में थोड़ा समय ज़रूर निकालना चाहिए और उनके लिए कंट्रीब्यूट ज़रूर करना चाहिए। आई होप मेरा मैसेज बहुत अच्छे से क्लियरली सभी को गया होगा। कुछ थोड़ा अपनी लाइफ में, अपनी ज़िंदगी से बाकियों को ज़रूर दीजिए ताकि वो भी खुशी उतनी ही पा सकें जितनी आप पाते हैं। थैंक यू। फ्रेंड्स, मेरा मन कर रहा है कि मैं आपसे थोड़ी और बातचीत करूं। हमें पक्षियों के लिए या जानवरों के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करते रहना चाहिए, जिससे कि हमारी आगे आने वाली जनरेशन भी इस चीज़ को सीख सके, समझ सके और जानवरों को मारे नहीं बल्कि उनको पालना सीखे। इसी तरह से मैं अपने बच्चों को भी सिखाती हूँ। मेरी तो एक छोटी सी कोशिश है चेंज लाने की कि अगर हो सके हम अपने अलावा दिन में किसी और के लिए इतना सा भी कुछ कर सके तो हमें ज़रूर करना चाहिए। और जो भी करते हैं वो अपनी वीडियोस एक बार मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आप चाहें तो अपनी फ़ोटोज़ तक मेरे साथ शेयर कर सकते हैं और वो फ़ोटोज़, वो वीडियोस मैं अपने आने वाली नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर अपलोड करूँगी। ज़रूर अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करूँगी कि हम फैमिली, हम व्यूअर्स एक दूसरे के साथ कितने बॉन्डेड हैं। और आने वाले टाइम में मैं आप लोगों की वीडियोस को भी प्रेफरेंस देके उसी के बेस पे एक पूरी वीडियो बना के अपने नए आने वाले व्यूअर्स के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आप लोग भी पेट्स के लिए, एनिमल्स के लिए, स्ट्रे डॉग्स के लिए, आने वाले पक्षियों के लिए, चींटियों के लिए या जिस भी और जानवरों के लिए कुछ भी करते हैं, सो प्लीज़ वो एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं सभी के साथ शेयर करूंगी, अपने तक वो काम मत रखिए। ये एक बहुत नोबल वर्क है। आज की डेट में हमें बहुत ज़रूरत है कि हम इस काम को और आगे बढ़ाएं। आई होप
आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज गिव मी अ थम्स अप, कमेंट जरूर कीजिएगा एंड प्लीज अपनी फोटोज वीडियोस मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। आई एम वेटिंग। सो थैंक यू। अब ये व्लॉग यहीं पे खत्म करने का टाइम आया। आई होप आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में जल्दी ही ज्वाइन करेंगे। सो टेक केयर, बाय बाय।